नमस्कार दोस्तों, बाबा टूल्स में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए हैं निडल बूस्टर रोड पुशर। इसका क्या वर्क होता है ये देखिए, ये हमारा रोड पुशर है। इसका जो वर्क होता है, जैसे हमारा फ्लक्स पेस्ट है, ये देखिए इसमें क्या है, बहुत ज्यादा हार्ड होता है तो पुश करने में प्रॉब्लम होती है, तो हम इस पुशर की हेल्प से बहुत इजीली इसको निकाल सकते हैं। और ये देखिए, ये इसके साथ 3 निडल्स भी आती हैं। अगर आप ये पुशर परचेज करना चाहते हैं तो आज ही वेबसाइट पे जाएं, वहां से परचेज करें।